दोस्तों, जो आपके पास पुरानी गाड़ी है और उसमें से आगे से खटखट की आवाज़ आ रही है, तो उस आवाज़ को बंद करने का एक आसान तरीका है हमारे पास। तो वो कौन सा आसान तरीका है वो आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आगे कौन सेट फिटिंग कैसे करें। तो हाय फ्रेंड, मैं हूँ संजय पटेल, द गैरेज गुरुजी चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। और हमारे चैनल पे नए लोग आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, ताकि आने वाली इन्फॉर्मेशन हम आपको दे सके। तो चलिए गाइस, काम शुरू करते हैं। ये हिल रहा है, इधर से देखिए आप, ये पूरा हिल रहा है, ये आवाज़ आ रही है खटखट की। ये इसमें स्टीयरिंग कटोरी ख़राब हो चुकी है, तो हम इसे रिप्लेस करेंगे और नई डालेंगे। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, आपको दिखाते हैं इसके, नई लाते हैं फिर नई डाल देते हैं। चलिए बने रहिए, आपको दिखाते हैं हम। दोस्तों, पूरा स्टीयरिंग खोलने के लिए हमें पहले ये व्हील को निकालना पड़ेगा, उसके लिए ये पहले बोल्ट खोलना पड़ेगा। तो चलिए हमें इसे पहले खोल देते हैं। तो हमने एक्सल की नट निकाल ली है, अभी निकालेंगे एक्सल को। ये आ गई बाहर। अभी हमें स्लाइड गाड़ी को पीछे धक्का लगाएंगे तो आ जाएगा। थोड़ा हमें ब्रेक लूज़ करना पड़ेगा, तो इसे लूज़ कर लेते हैं। ये हमने लूज़ कर दिया और आ गया ड्रम प्लेट बाहर। अभी इधर से हम निकालेंगे बाहर केबल को। अभी हमें खोलना है ये दो बोल्ट दिख रहे हैं आपको 10 नंबर के, वो ओपन करना पड़ेगा मजगार्ड निकालने के लिए। तो चलो हम इसे निकाल लेते हैं। चलो, एक बोल्ट हमारा निकल गया, अभी दूसरा खोलते हैं। चलो, दूसरा अभी बोल्ट हमारा निकल ही, ये भी हमने दूसरा बोल्ट भी निकाल लिया। अभी मजगार्ड को निकाल लेंगे बाहर। अभी आपको दिख रहा है ये 12-13 का बोल्ट, उसको हमें लूज़ करना है, तो इसे लूज़ कर लेते हैं। ये हमने कर दिया लूज़ इस तरफ वाला, और ये भी हम कर लेते हैं इस तरफ वाला लूज़, इसे भी हमने लूज़ कर दिया है। अभी हम निकालेंगे आगे वाले वाइज़र को। ये भी बोल्ट हमने खोल दिया है, अभी इसे निकाल लेते हैं। अभी दूसरी साइड है, वो भी हम निकाल लेंगे। निकाल लिया है, इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। ये साइड सिग्नल वाला केबल, इसको हम इधर से रिमूव ने हमको ओपन कर दिया है, निकाल दिया है। अभी हम खोलेंगे। ये 18 नंबर की नट है, ये दोनों तरफ ये 18 नंबर की नट है, उसको हम खोल लेते हैं पहले। तो इसे भी हमने बाहर निकाल लिया है। चलो इसे हम खोल लेते हैं। तो ये भी बोल्ट हमारा निकल चुका है। अभी हम निकालेंगे जंपर को बाहर। ये निकालने में आपको दिक्कत होती है और कुछ भी परेशानी होती है, तो थोड़ा सा इधर थोड़ा सा लुब्रिकेंट कर लो, थोड़ा सा ऑयल डाल दो इस तरह से। थोड़ा दोनों साइड आप ऑयल डाल दो, तो क्या निकालने में थोड़ी आसानी रहेगी। चलो, हमने थोड़ा ऑयल डाल दिया है, अभी निकाल लेते हैं। देखिए गाइस, एकदम इजीली बाहर आ गया। ऐसा ही दूसरी तरफ हम निकाल लेंगे। देखिए, एकदम इजीली बाहर आ गया दोनों जंपर। अभी हमने जंपर को निकाल दिया है। अभी हमें खोलना है। ये प्लेट खोलने के लिए आपको ये 32 नंबर की नट है, वो खोलनी पड़ेगी। और ये आपको दिख रहा है मीटर का 8 नंबर का नट, ये नट आपको खोल लेनी है दोनों साइड से, तब जाके ये पूरा मीटर बाहर आएगा। तो चलिए गाइस, पहले ये मीटर वाला दोनों बोल्ट हम खोल लेते हैं। ये दोनों बोल्टों को हमने खोल दिया है। मीटर निकालने की अभी कोई ज़रूरत है नहीं। अभी ये 32 नंबर की नट निकाल लेते हैं, तो प्लेट ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगी और ये पूरा रटी नीचे निकल जाएगा। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं। चलिए, ये भी नट हमारी खुल चुकी है। इधर से हम वॉशर को ले लेंगे। तो अभी हम स्टीयरिंग को निकाल लेते हैं बाहर। ये हमने निकाल दिया बाहर। अभी गाइस, ये वाली नट दिख रही है आपको, ये वाली खोलनी है। चलो इसे खोल लेते हैं। खुल चुकी है, हमने इसे खोल दिया। हमने खोल दिया। तो देखिए गाइस, हमने पूरा स्टीयरिंग खोल दिया है कंप्लीट। और आपको हम बता रहे थे कि स्टीयरिंग हमें किस वजह से खोलना पड़ रहा है। तो देखिए गाइस, ये स्टीयरिंग कटोरी है, ये पूरी ख़राब हो चुकी है, इसमें प्ले हो चुकी है। देखिए गाइस, आपको दिख रहा होगा,
ये दिख रहा है, ये हिल रहा है। इधर से देखिए आप, ये पूरा हिल रहा है, ये आवाज़ आ रही है खट खट की। ये इसमें स्टीयरिंग कटोरी ख़राब हो चुकी है, तो हम इसे रिप्लेस करेंगे और नई डालेंगे। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, आपको दिखाते हैं इसकी नई लाते हैं फिर नई डाल देते हैं। चलिए बने रहिए, आपको दिखाते हैं हम। तो चलो इसे बाहर निकाल लेते हैं। ये आ गई टी हमारी बाहर। अभी देखो गाइस, ये आपको दिख रहा होगा, ये पूरी ख़राब हो चुकी है। इस पे जो ये दिख रहे हैं छरे, इसमें गड्ढे हो चुके हैं, ये ख़राब हो चुका है। तो हमें क्या करेंगे, स्टीयरिंग कटोरी को नई डाल देंगे। इसे बाहर निकाल लेते हैं। हमने गाइस कटोरी को बाहर निकाल लिया है, दोनों कटोरी को, ऊपर वाली और नीचे वाली को, ये दोनों को बाहर निकाल लिया है। अभी हम निकालेंगे इसमें ये टी में से कटोरी बाहर, इधर से ये वाली बाहर निकाल लेंगे हम, फिर आपको दिखाते हैं। तो हमने गैस इसमें से भी बाहर निकाल लिए कटोरी, ये भी हमने बाहर निकाल दी। ये पूरा सेट आता है, दो ऊपर आती है और दो नीचे लगती है। तो हम लाएंगे अभी बाज़ार से नई और आपको फिटिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हम ये स्टीयरिंग कटोरी नई लेकर आ गए, अभी हम लगा देते हैं इसमें। ये स्टीयरिंग कटोरी हमने नई ला दी और ये रही पुरानी, ये रही नई। तो हम अभी इसमें लगा देते हैं और आपको दिखाते हैं। तो अभी गाइस हमने इसमें स्टीयरिंग कटोरी को बिठा लिया है, इधर भी बिठा लिया है और ऊपर भी, दोनों तरफ और नीचे भी देखिए हमने बिठा दिया है कंप्लीट। अभी हम करेंगे इसमें थोड़ा सा ग्रीस लगा देंगे। इसमें हम लगाएंगे ग्रीस, ये हमने लगा दिया ग्रीस। अभी रख देते हैं ऊपर से, ये गोली हमने रख दिया ऊपर से। अभी इसको अच्छी तरह से ग्रीस कर देंगे। चलो इसे भी हमने ग्रीसिंग कंप्लीट कर दिया है। अभी करते हैं ऊपर वाले को ग्रीसिंग कर देते हैं इसे। चलो हमने ऊपर भी ग्रीसिंग कर दिया। अभी रख देते हैं गोली, ये हमने रख दिया ऊपर गोली को। चलो हमने ग्रीसिंग कर दिया। अभी लगा देते हैं टी को। ये हमने लगा दिया है। अभी उसके ऊपर नट लगा देते हैं। अभी हमने ग्रीसिंग करके कंप्लीट टी को लगा दिया। इसके ऊपर ये लगेगा कौन, ये स्टीयरिंग कटोरी वाला कौन लगेगा उसके ऊपर, ये हमने बिठा दिया इसमें। अभी लगाते हैं ये वाले नट। चलिए गाइस, ये नट हमारा कंप्लीट हमने टाइट कर दिया है। अभी इसमें देखते हैं प्ले है कि नहीं है। तो देखिए गाइस, बिल्कुल प्ले नहीं है और ये कंप्लीट फ्री भी मूवमेंट कर रहा है। अभी इसे आगे हम फिटिंग करते हैं। तो चलो आपको हम दिखाते हैं फिटिंग करते हैं। ये हमने स्टीयरिंग को लगा दिया है। अभी लगाते हैं इधर नट, ये 32 नंबर वाले, ये हमने लगा दी। अभी बारी आती है ये दोनों मीटर वाले बोल्ट को। तो चलो हम ये लगा देते हैं। इससे भी हमने मीटर वाले बोल्ट को भी टाइट कर दिया है। ये भी टाइट हो चुका है, ये भी कर दिया टाइट हमने। दोनों जंपर पाइप लगाते हैं। तो चलिए दिखाते हैं आपको। तो चलिए गाइस, जंपर को हम लगा देते हैं। चलो ये बोल्ट लगा के दिखाता हूँ आपको। चलिए इसे हम टाइट कर लेते हैं। ये हो गया हमारा टाइट। अभी दूसरी तरफ भी जंपर लगा देते हैं। तो चलिए दूसरा भी हमने लगा दिया है। अभी लगाते हैं इसका बोल्ट। तो ये टाइट हो चुका है। अभी लगाते हैं आगे का मजगार्ड। तो देखिए गाइस, हमने मजगार्ड भी लगा दिया है। अभी उसके करने हैं बोल्टों को टाइट। तो हम ये बोल्ट कर देते हैं टाइट। तो फाइनली गाइस, हमारे मजगार्ड के चारों बोल्ट को टाइट हमने कंप्लीट कर दिया है। कंप्लीट फिटिंग हो गया। अभी फिटिंग में बाकी है आगे वाले व्हील को और आगे वाले वाइज़र को लगाना बाकी है। तो चलिए वाइज़र और आगे वाला व्हील लगा देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।
तो फाइनली गाइस गाड़ी कंप्लीट हमने फिटिंग कर दी है और फिटिंग हो चुकी है कंप्लीट। अभी हमने टेस्ट ड्राइव भी ले लिया है और कंप्लीट का हो गई है। अभी कोई आवाज़ नहीं आ रही है स्टीयरिंग में से और हमने कंप्लीट कर दी है। तो गाइस आपको कैसा लगा तो ज़रूर हमें कमेंट में बताइए, और नए लोग हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, और आगे इसी इन्फॉर्मेशन हम देते रहेंगे आपको। चलिए मिलते हैं अभी, बाय बाय।